क्या नाम है जी आपका? देवराज। देवनाथ? देवराज देवराज? जी। कहाँ से देवराज? शारदापुर ई। शारदापुर ई ना? जी अंबिकापुर रोड वाली में ना? जी। देन कब से टाइपिंग कर रहे हैं आप? 4-5 दिन हो गए सर। 4-5 दिन? जी चलिए 4-5 दिन में बहुत अच्छा इम्प्रूव है ना। ऐसे ही करते रहेंगे ना तो बहुत फास्ट हो जाएगा। डेली करते हैं ना टाइपिंग? जी। कितना मिनट कर रहे हैं टाइपिंग आप? 10-15 मिनट से। 10-15 मिनट डेली है ना? जी तो उसको थोड़ा सा ज़्यादा करिए, कम से कम 20 मिनट करिए, है ना? तो थोड़ा जल्दी फास्ट हो जाएगा, है ना? जी क्योंकि देखिए कंप्यूटर फील्ड में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है तो वो है टाइपिंग, समझ रहे हैं ना? जी तो टाइपिंग फास्ट रहेगा तो ही आप फ्यूचर में कुछ अच्छा कर सकते हैं, है ना? जी। चलिए, और 30-40 सेकंड का टाइम है आपके पास, थोड़ा और फास्ट कर सकते हैं तो करिए। ओके। ओके ओके ओके, थोड़ा फास्ट और 5 सेकंड है आपके पास, थोड़ा फास्ट। ओके, स्टॉप।